जब स्पार्क प्लग स्पार्क जनरेट करता है तब इसको 15 से 20 हजार वोल्टेज की जरूरत पड़ती है। तो आखिर गाड़ी में इतना वोल्टेज आती कहां से है, जबकि गाड़ियों में सिर्फ 12 वोल्ट की बैटरी ही लगी रहती है और गाड़ी में बैठे हुए लोगों को 20 हजार वोल्टेज से नुकसान क्यों नहीं पहुंचता है। चलिए समझते हैं। स्पार्क प्लग को इतना वोल्टेज देने का काम इग्निशन कॉइल करता है। इग्निशन कॉइल एक ट्रांसफार्मर ही होता है और आप तो जानते ही हैं ट्रांसफार्मर का काम ही होता है वोल्टेज को बढ़ाना या घटाना। यह बैटरी से मिल रहे 12 वोल्ट को बहुत हाई वोल्टेज में बदल देता है। अब यह वोल्टेज जाता है स्पार्क प्लग में, लेकिन 20,000 वोल्टेज बहुत ज्यादा होता है जो गाड़ियों में बैठे हुए लोगों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए स्पार्क प्लग के चारों तरफ एल्युमिनियम ऑक्साइड सिरेमिक से बना हुआ इंसुलेटर लगा रहता है, जिससे गाड़ी में करंट नहीं फैलती और हमें